आज के इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सभी? आशा करते हैं बहुत अच्छे हो, भगवान सबको खुश रखे। कस्टमर ने इस डेक का ट्रांसफार्म भी चेंज करवा लिया है, लेकिन 15 से 20 दिन ये डेक चली, फिर इसमें दूसरी समस्या आ गई है। तो आप इस समस्या को किस तरीके से रिपेयरिंग कर सकते हो, हम आपको A to Z बताएंगे। जैसे आपके साथ ऐसी समस्या आया तो आप बिल्कुल घर पर भी रिपेयरिंग कर सकते हो। जैसे आपके पास इलेक्ट्रॉनिक सामान रहा तो आप घर पर भी रिपेयरिंग कर सकते हो। चलो पहले हम आपको इसका फॉल्ट दिखा देते हैं कि इसमें कौन सा फॉल्ट आया है। चलो हम इसका जल्दी से प्लग लगा दिया 220 वोल्टेज पर। तो देख सकते हो इसमें पैनल में वोल्टेज तो आ गई है और चलने लगी है। चलो हम अब इसको चेक करते हैं स्पीकर के तार लगा के कि इसमें आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही है। कस्टमर का कहना है कि इसमें एक चैनल पर आवाज़ आ रही है, एक चैनल पर नहीं आ रही। तो हम पहले इस कनेक्टर पर लगा के देखेंगे कि इसमें आवाज़ आ रही कि नहीं आ रही है। लेकिन जोन पर आवाज़ आ रही है एक चैनल पर, उसमें हामी भी आती है, हन हो ऐसी इस तरीके से आवाज़ आती है। देख सकते हो हमने इसमें सॉन्ग बजा रखा है, लेकिन इसमें सॉन्ग नहीं बज रहा है। देख सकते हो हमने सभी वॉल्यूम को बंद चालू तेज मध्य करके देख लिया है, लेकिन इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। तो आप ऐसी समस्या में किस तरीके से रिपेयरिंग कर सकते हो। देख सकते हो जब सॉन्ग चलते हैं तो इस तरीके से बिंदी चलती हैं, तो इसमें सॉन्ग भी बज रहा है। इसका मतलब इसकी आरसी यही वाली आरसी ख़राब है। देख सकते हैं हम सभी वॉल्यूम को बंद चालू करके देख लिया है। चलो अब हम आपको दूसरे पोर्ट में लगा के देखते हैं कि इसमें आवाज़ आ रही है कि नहीं। चलो हम इसको अच्छी तरीके से लगा लिया है। चलो इसको हमने अच्छी तरीके से लगा लिया। चलो अब हम इसका वॉल्यूम भा के देखते हैं। देख सकते हो इसमें तो कुछ नहीं हुआ। अब इसका बैलेंस वाला भा के देखते हैं। देख सकते हो हमने इसका बैलेंस वाला वॉल्यूम को भाया तो इसमें आवाज़ आनी स्टार्ट हो गई है। तो इसका मतलब ये वाली आरसी तो सही है और जो पहली वाली आरसी है वो वाली आरसी ख़राब है। तो अब हम इसमें आरसी तो चेंज करेंगे, लेकिन एक आरसी चेक करने का दूसरा भी आपको उपाय बताते हैं। जब आप इसको सीरीज में लगाएंगे इस डेक को, तो सीरीज का बल्ब थोड़ा सा ही ग्लो हुआ तो इसका मतलब आरसी आपकी ख़राब है, शॉर्ट है। तो ये भी आप अंदाज सकते हो। और जो आरसी सही है उसमें थोड़ी सी हामिंग आ रही है। तो हामी इसलिए आती है कि दूसरी वाली यानी पहली वाली आरसी ख़राब है और दूसरी वाली आरसी सही है, तो शॉर्टिंग बना रही है पहली वाली आरसी। तो इस तरीके से भी हामिंग आती है। तो पहले नंबर आपको पहली वाली आरसी को चेंज करना है, तो फिर नहीं इसमें आवाज़ के साथ हामिंग नहीं आएगी। देख सकते हैं इस तरीके से सीरीज का बल्ब जला रहा है। ना तो हम इसमें सॉन्ग बजा रहे हैं, ना तो इसमें कुछ नहीं बजा रहे हैं और सीरीज का बल्ब जल रहा है। देख सकते हो साउंड के तार लगे हैं। चलो हम इसको निकाल भी देते हैं, तब भी इसमें शॉर्टिंग बनी रहेगी। देख सकते हो हमने इसको निकाल दिया और जब हम इसमें ऐसे ही लगाएंगे तो इसमें तेज मध्य बल्ब ग्लो होगा। देख सकते हो चिरचिराहट भी एन तेज है, तो इसका मतलब इसकी आरसी ख़राब है। तो आप इस तरीके से भी चेक कर सकते हैं। देख सकते हैं कितनी तेज इसमें बल्ब जल जा रहा है। तो इसका मतलब पहली वाली आरसी ख़राब है और दूसरी वाली आरसी में हामी इसलिए आती है कि पहली वाली आरसी ख़राब है और वो वाली आरसी वोल्टेज ड्रॉप कर रही है। तो इसी तरीके से आप पहली वाली आरसी को चेंज कर देंगे तो जब आरसी शॉर्ट हो जाती है तो आप सीरीज में लगाएंगे। जैसे 220 वोल्टेज सीरीज में लगाएंगे तो या तो सीरीज का बल्ब जलेगा या इसमें धुआं निकलना स्टार्ट हो जाएगा जौन सी आरसी ख़राब है। तो आप इस तरीके से आरसी चेक कर सकते हो। सीरीज का बल्ब थोड़ा सा ग्लो हुआ तो इसका मतलब आपकी आरसी ख़राब है, जैसे आपने सीरीज में लगा सो। चलो हम आपको जल्दी से खोल के दिखाते हैं। वो आपको दूसरा स्टेप हम आपको बताएंगे कि आपको आरसी चेक करने का किस तरीके से आप चेक कर सकते हो। चलो हम इसके चारों बेंचों को जल्दी से खोल लेते हैं। इसको खोलने के लिए आप एक पेंच कस की ज़रूरत से खोल सकते हो। देख सकते हो जब आप इसमें 220 वोल्टेज दोगे और स्पीकर के तार लगा के आप इस तरीके से इसमें थोड़ा सा पेस्ट रखेंगे तो इसमें पिघलना स्टार्ट हो जाएगा। जो आरसी जल्दी से गर्म होती है तो आप उसी आरसी को निकाल दो, यानी वो वाली आरसी ख़राब है। देख सकते हो चलो हम फोकस आपको यहीं पर करके आपको दिखाते हैं। देख सकते हो इस तरीके से आप चेक कर सकते हो। चलो हमने इसको जल्दी से फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है वीडियो को। चलो हम इसको जल्दी से निकाल लेते हैं। जो लाल वाली और काली वाली डोरी है वही वाली आरसी ख़राब है, तो जल्दी से हम इसको डिसोल्डिंग कर लेते हैं। आवाज़ से कोई भी
समस्या आए तो आपको पहले नंबर फिजिकली देखना पड़ता है कि इसमें कहीं की डोरी वोरी तो नहीं टूटी। तो हमने इसके पहले डोरी वोरी देख ली हैं, तो इसमें डोरी वोरी कहीं पर भी टूटी नहीं मुझको दिखाई दी। तो हमने इसके सीधी सी बात है, इसकी आरसी ख़राब हो गई है, तो हम इसमें दूसरी आरसी को चेंज कर देंगे। तो 101% इसमें आवाज़ आनी स्टार्ट हो जाएगी। और जोन शॉर्टिंग दिखाई आपको, जैसे सीरीज का बल्ब जल रहा था तो यही आरसी ख़राब हो गई थी, तो ये शॉर्ट होती, तो इसलिए सीरीज का बल्ब जल रहा था। चलो अब हम आपको दिखाएंगे कि सीरीज का बल्ब जल रहा है कि नहीं। चलो हम आपको जल्दी से लगा के आपको बताते हैं। हमने आरसी को जल्दी से निकाल लिया है। चलो हम दूसरी आरसी को आपको बताते हैं कौन सी आरसी लगेगी। देख सकते हो ये हमारे पास 4440 आरसी। तो आप शॉप जैसे दुकान पर जाएंगे, इलेक्ट्रॉनिक्स दुकान पर, तो आपको बोल देना कि 4440 डेक की आरसी दे दूँ, तो आपको इस तरीके से एक आरसी दे देगा। चलो आप ओरिजिनल और डुप्लीकेट की पहचान ये रहती है। देख सकते हो ओरिजिनल होगी तो आपकी जैसे मैग्नेट पर नहीं चिपकेगी वो, और आपकी नकली रहेगी तो चिपक जाएगी। देख सकते हो ओरिजिनल है, 2 ही ओरिजिनल हैं। देख सकते हो इसमें थोड़ा सा चिपक रहा है, यानी स्पीकर। देख सकते हो मैग्नेट चिपकता है तो इसका मतलब आपकी आरसी ख़राब है और डुप्लीकेट है। तो इस तरीके से हम इसके पिनों को अच्छी तरीके से सीधा करके उसमें लगा देंगे। चलो हम इसको अच्छी तरीके से सीधे करके इसको अच्छी तरीके से लगा देंगे। चलो पहले हम आपको सीरीज का बल्ब दिखा देते हैं कि इसमें आप सीरीज का बल्ब ग्लो होता है कि नहीं। देख सकते हो हमने इसका आरसी निकाल दी है। जौन सी आरसी में आवाज़ नहीं आ रही थी, जौन कनेक्टर पर आवाज़ नहीं आ रही थी। चलो अब हम आपको सीरीज का बल्ब दिखाते हैं ग्लो होता है कि नहीं। देख सकते हो ये रहा प्लग, अब हम आपको 220 वोल्टेज सीरीज पर लगाते हैं। देख सकते हो अब इसका बल्ब नहीं ग्लो हो रहा है। देख सकते हो ऑन भी है। जौन सी आरसी ख़राब थी हमने वो वाली आरसी निकाल दी है, तो सीधी सी बात है अब इसमें शॉर्टिंग नहीं आएगी। और जौन हामिंग आती थी वो भी हामिंग इसीलिए आती थी कि इसमें आरसी शॉर्ट थी और वो जैसे वोल्टेज ड्रॉप कर देती है, इसलिए आरसी में हामिंग आ रही थी, जौन आरसी में स्पीकर बज रहा था। तो अब हम इसको जल्दी से कनेक्ट कर देते हैं। कनेक्ट करने के लिए आप जैसे ही आप निकालो आपको बिल्कुल वैसे ही लगा देना है, जैसे इस तरीके से आपको, जैसे स्टील वाला जैसे एल्यूमिनियम आपको ऊपर की तरफ रखना है। चलो हम इसको अच्छी तरीके से रख के और सोल्डिंग जल्दी से आपको करके आपको बताते हैं। और आपको कुछ भी समस्या हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम आपको बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बता देंगे कि आपको किस तरीके से रिपेयरिंग करना है। चलो हम इसको अच्छी तरीके से लगा देते हैं। और जो हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने में हम आपसे कोई भी पैसा चार्ज नहीं लेते हैं। चलो हम इसको अच्छे तरीके से कनेक्ट कर देते हैं जैसे हमने इसको निकाला था। पहले नंबर आपको फिजिकली देखना पड़ता है, जैसे आवाज़ नहीं आ रही है और फंस के आ रही, कुछ भी समस्या है तो आपको पहले फिजिकली देखना पड़ता है। और जब आपके कुछ भी समझ में नहीं आए तो आपको सीधे आरसी को चेंज कर देना है, तो इसमें आवाज़ आनी अच्छी तरीके से ग्लो हो जाएगी। चलो हम इस हीट सिंक को भी दूसरा चेंज कर देंगे। आरसी बार बार ख़राब इसीलिए भी होती है कि हीट सिंक कमज़ोर हो जाती है। चलो हम इसको अच्छी तरीके से पैंचों को, 2 पैंचों को कस देंगे, फिर हम इसके पैंचों को बाद में कस देंगे जैसे। चलो हम इसको अच्छी तरीके से कस देते हैं। हम इसके 2 पैंचों को, नट बोल्टों को अच्छी तरीके से फिर बाद में कस देंगे। चलो अब हम इसमें सोल्डिंग करना है। चलो हमने इसको अच्छे तरीके से सोल्डिंग कर लेते हैं। और जब आप सोल्डिंग करो तो आपको बिल्कुल एक एक पॉइंट पर सोल्डिंग करनी है, इकट्ठे नहीं आपको मक्खन सी रख देना है, इस तरीके से नहीं करना है। आपको एक एक पॉइंट पर सोल्डिंग करना है इस तरीके से। हम आपको इसलिए हमने झूम करके दिया है। देख सकते हैं इस तरीके से आपको थोड़ा थोड़ा सोल्डर लगाते चलना है इस तरीके से। चलो हम आपको जल्दी से लगा के आपको दिखाते हैं। और इसमें शॉर्टिंग नहीं बननी चाहिए, एक दूसरे के साथ नहीं बननी चाहिए। एक दूसरे के साथ बनेगी तो आपकी आरसी तौत ख़राब हो जाएगी। जैसे आप इसको 220 वोल्टेज पर लगाओगे तो तौत आरसी ख़राब हो जाएगी। तो इसलिए आपको इसमें शॉर्टिंग नहीं बननी चाहिए, आपको बिल्कुल एक एक पैंट को अलग अलग रहने देना है। चलो हम इसको अच्छी तरीके से लगा के आपको बिल्कुल सॉन्ग बजा के भी बताएंगे। चलो हमने इसको अच्छी तरीके से लगा दिया है। अब इसमें हम
जल्दी से स्पीकर देख सकते हो जोन में आवाज़ नहीं आ रही थी, हमने उसी पर तार लगा लिए हैं। अब हम इसमें सॉन्ग बजाएंगे, वो आपको हम बताएंगे। चलो अब हम इसको 220 वोल्टेज पर लगा के आपको बताते हैं। चलो हम इसको जल्दी से 220 वोल्टेज पर हमने लगा दिया, देख सकते हो इसमें कितनी बढ़िया तरीके से आवाज़ आ गई है। अब हम इसको सॉन्ग बजाएंगे, देख सकते हो इसमें कितने अच्छी तरीके से सॉन्ग बज रहा है। जोन से पोर्ट पर आवाज़ नहीं आ रही थी, उसी पर स्पीकर के तार लगे, कितनी अच्छी तरीके से आवाज़ आ रही है। जब ऐसी समस्या आती है तो आशी से भी आती है समस्या, और कहीं से भी समस्या नहीं आती है। देख सकते हो बैलेंस का है इस साइड का। वो आपको ये वीडियो ज़रा सी भी सही लगी हो तो आप वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलो अब हम आपको सीरीज का बल्ब दिखा दें, देख सकते हो अब सीरीज का बल्ब नहीं जलेगा, और जब आप सॉन्ग चालू कर देंगे तो इसका सीरीज का बल्ब बंद चालू होगा, जैसा इसमें स्पीकर के तार जैसे लगे रहेंगे। देख सकते हो इस तरीके से लोड पड़ रहा है, इसलिए सीरीज का बल्ब जल रहा है। आप सॉन्ग बजा रहे हो इसलिए। तो आपको इसका सीधी सी बात है, इसकी आरसी ख़राब हो गई तो हमने इसकी आरसी को चेंज कर दिया, तो इसमें आवाज़ आनी स्टार्ट हो गई है। चलो हम आपको दूसरी आरसी को भी बताते हैं। और जो इसमें आरसी में हमिंग आती थी तो वो भी बंद हो गई होगी। आप एयरफोन लगा के आप सुन सकते हो। चलो हम आपको लगा के आपको बताते हैं। चलो हमने इसको अच्छी तरीके से लगा दिया है, देख सकते हो इसमें भी कितनी अच्छी तरीके से सॉन्ग बज रहा है। और इसमें अब नहीं आएगी हामिंग इसलिए आती थी कि आरसी शॉर्ट हती दूसरी वाली, तो इसलिए इसमें हामिंग आती थी। और आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को आप लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।